हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों गेहूं के खेत में हम दोस्तों ये चारा देखिए कितना चारा हो रहा है दोस्तों। खरपतवार ये देखिए फ्रेंड्स, खरपतवार देखिए फ्रेंड्स, कितना खरपतवार हो रहे हैं, पूरे खेत में फैल रहे हैं दोस्तों। अब इसके लिए दोस्तों हम खरपतवार नाशक का छिड़काव कर रहे हैं दोस्तों। ये देखिए फ्रेंड्स।